पुणे मुंबई एक्सप्रेस हाईवे के ऊपर पहुंच और बड़ा है 2 लेन, मतलब ऐसे 4 लेन रोड है वो आधा। हे गाइस, आज हम एक नई ट्रिप के लिए निकल रहे थे। तो बहुत दिन से इस ट्रिप का इंतज़ार कर रहा था मैं, और आज फाइनली हम उस ट्रिप पे निकल रहे हैं, क्योंकि इस ट्रिप पे मेरे बहुत ज़्यादा जो खास दोस्त है वो आने वाले मेरे साथ। तो अभी हम इधर से सोलो निकलने वाले हैं और सभी हमको ज्वाइन करेंगे इन मुंबई में। तो अभी हम निकल रहे हैं, थोड़ी देर में हम निकलते हैं। तो मेरा प्रिपरेशन कैसा है मैं आपको वो दिखाने के लिए इस ब्लॉग को बना रहा हूँ। तो जो से जैसे इसकी ज़रूरत हमको बार बार पड़ती है बाइक चलाते समय। सेकंड हो गया ये मेरा माउंट हो गया है जो कैमरा को स्टेबल रखता है बाइक के ऊपर, जब सामने वाला रिकॉर्ड करता है तब, ये उसके लिए हो गया। उसके बाद DSLR है मेरा कैनन का, ये मतलब इसका जो फ़ोटो का क्लैरिटी है ये बहुत अच्छा है, 1300D है। ये देखो इधर दिख रहा होगा, ये 1300D है DSLR। इसको बहुत दिन से यूज़ कर रहा हूँ, मुझको बहुत अच्छा प्रोडक्ट लगता है इसका। सेकंड तो वॉलेट हो गया, इसमें हमारा सब कुछ होता है, कैश और वो सब चीज़ें। उसके बाद पेन ड्राइव है, फिर बैटरीज है, और उसके बाद क्लीनिंग क्लॉथ है, जो आर्म स्लीव्स है वो भी रखा है मैंने, जो हाथ पे रखेंगे वो। तो उसके बाद घड़ी है, ट्राइपॉड्स है, मोबाइल चार्ज पे रखा है, और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये जो हमारा है, ये आज का हमारा सेटअप होने वाला है। ये इग्निटी का हेलमेट है, और ये सब कुछ गोप्रो का माउंट है। अभी मैंने यूज़ कर रहा हूँ गोप्रो 11, और ये फाइनली हमारी जर्सी आज लेके जा रहे हैं, क्योंकि हम इस पर्सन से आज बहुत दिनों के बाद इसको मिलने वाले, तो इसको लेके जाना तो बनता है। तो इसको हम उधर पहनने वाले हैं, एक्सपल्स जब हमको मिल जाएगी तब हम इसको पहनेंगे। और उसके बाद जो क्लॉथ है, तो हमने इस बैग में सब कुछ, जो हमारा ट्रैवलिंग बैग है इसमें हमने सब कुछ भर के रखा है। उसके बाद हमारा राइडिंग जैकेट है। उसके बाद ये अभी बारिश का सीज़न, इसलिए हमने रेन कवर भी लिया है। और ये अपने कैमरे के लिए एक कूलिंग बैग है, इसमें फॉग, इस बैग में फॉग नहीं, क्योंकि इसको एक फोम वाला बैग है, फोमिंग बैग है, तो इसके लिए हमने ये भी साथ रखा है। तो फाइनली ऑलमोस्ट सेटअप डन हो चुका है मेरा सब कुछ। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो थी वो थी ये मेरा कार्ड। जब हमने हीरो एक्स क्लैन में जब डर्ट बाइक रेसिंग के लिए लिया था, तब भी मुझको ये डिलीवर हुआ था, थोड़ी दिन पहले ही मुझको ये अभी मिल चुका है, थोड़ी दिन पहले। तो एक हैप्पीनेस है। ये भी जर्सी ऐसी थी कि हमको एक्स क्लैन में मिली थी, तो इसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा मतलब एक्साइटेड भी है इस ट्रिप के लिए। और हम ऑलमोस्ट 5 मंथ से किधर भी नहीं गए, ना मेरा ब्लॉग आया ना कुछ आया। ये मेरा पहला मोटो ब्लॉगिंग प्रॉपर सेटअप के साथ रहेगा, जिसमें आपको क्लैरिटी, वॉइस, सब कुछ बेस्ट देखने को मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको एक ब्लॉग पसंद आएगा, और अगर आता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, क्योंकि आपका जो प्यार है उस प्यार से हम बहुत आगे बढ़ने वाले हैं। और ऐसे ही ट्रिप जो सैटरडे संडे राइड से हर बार आने वाली 2-2 दिन की राइड, ये भी 2 दिन की राइड होगी। आपको सब राइड के दौरान पता चल जाएगा। थोड़ी हाइप बनाते हैं हम, और अभी निकलते हैं। मैं पूरा गेयर अप करता हूँ, सब कुछ पहनता हूँ, और मिलते हैं हम सीधा गेयर अप करके बाइक के ऊपर। ओके, झाला की चालू? चला, येतो. तो फाइनल गाइस हम निकल रहे हैं। तो वीडियो रिकॉर्ड कर दिया चालू, और निकलते हैं वे टू कोकण। अभी पूरा फॉग हो गया हेलमेट में, पता था ऐसा ही होगा। थोड़ा विंड जाने दो, विंड के सब आउटलेट ओपन करता हूँ, इसलिए फॉग जल्दी निकल जाएगा फिर।
वो मेरा शायद ये फंस गया है शायद ये। अभी निकल जाए। अभी गया। शायद माइक ढीला हुआ था थोड़ा, ये भी फिक्स है। क्योंकि क्या होगा कि अभी निकल रहे तो अगर कुछ भी दिक्कत होती है थोड़ी भी तो पूरा मेरे ऊपर आएगा, क्योंकि बहुत दिन के बाद पूरे सेटअप के साथ बाहर निकल रहा हूँ मैं। तो देखते हैं। अभी विंड तो मैं ओपन ही रखने वाला हूँ थोड़ी देर। थोड़ा फॉगी हुआ था तो इसकी वजह से ज़्यादा दिक्कत नहीं आनी चाहिए। और साथ में थोड़ी सी म्यूज़िक भी चालू है। और फाइनली हम निकल रहे हैं आज। तो गाइस इस दिन का बहुत दिन से इंतज़ार कर रहा था कि जब कब मेरे फ्रेंड मेरे साथ आएंगे घूमने के लिए, कब हम जाएंगे घूमने के लिए। तो फाइनली वो दिन आज आ चुका। मैंने वाइज़र बंद कर दिया क्योंकि अभी विंड का प्रॉब्लम ही नहीं होना चाहिए, थोड़ा नहीं होना ही नहीं चाहिए थोड़ा भी। तो फ्यूल तो डालने की ज़रूरत नहीं, मैंने बोला था, पर फ्यूल डालने की ज़रूरत नहीं। ऑलरेडी मैंने कल ही जाना है तो हाफ टैंक से ज़्यादा फ्यूल डाल दिया था। तो फ्यूल का भी दिक्कत कोई नहीं है, कहीं से नहीं आएगी। तो अभी ऑलमोस्ट सब कुछ लेके हम निकल गए हमारे रास्ते के ऊपर। चलो आज का टोटल किलोमीटर आई थिंक होने वाला है 250 किलोमीटर हो जाएगा आज। 250-300 किलोमीटर का रन रहेगा टोटल। इसका मेरा का तो स्पीडोमीटर ही बंद है। तो अगर हम उधर पहुँचे और टाइम होगा तो हम स्पीडोमीटर का घेर और वायर चेंज करवा लेंगे। बाकी तो कुछ दिक्कत नहीं, क्योंकि सर्विस करवा के ली थी बाइक मैंने लेते हुए। कॉल आ रहा है किसी का। तो हेलो, हाँ अगे दे ना, मग दीदीला फोन लाव ना, मी निघालोय। काय केलंय दे त्याच्याकडे तसंच, त्याला फोटो काढा लागेल पॅक केल्यावरती। पण कसं काय फोटो काढणार तो परत? त्याला दे तसंच, दीदीला नव्हते बॉक्स आहे तर दे त्याला, आणि काय असेल तर त्याला मला कॉल करा सांग। तो मॉम का कॉल आया था, एक पार्सल लाया था उसने कल, वो थोड़ा फूटा हुआ था तो उसको रिटर्न कर दिया। तो पैकिंग का वो कुछ बोल रही थी, तो छोड़ो। तो अभी देखो वीडियो भी चालू है, पर किस में रिकॉर्ड कर रहा है वो पता नहीं है मुझको। तो ठीक है, उसका कुछ दिक्कत नहीं आएगा, क्योंकि मैंने फ्रेम रेट सेट कर दिया था 1 के ऊपर ही, जो हमको चाहिए होगा मोटो ब्लॉगिंग में। तो उसकी कोई दिक्कत नहीं। तो अभी हम हाईवे के ऊपर आ चुके हैं और मुझको तो लगता नहीं कि ज़्यादा देर लगेगी हमको पहुंचने के लिए। 150-200 किलोमीटर इट्स नथिंग, मतलब नथिंग होता है एक राइडर के लिए। तो प्रॉब्लम वो नहीं होगी। प्रॉब्लम सबसे बड़ी है कि बारिश नहीं आनी चाहिए, क्योंकि बारिश अगर आई तो दिक्कत देगी। क्योंकि मैंने रेन कोट लिया नहीं है, वो फटा हुआ था, इसलिए मैंने लिया ही नहीं। जो भी कुछ होगा वो मेरे मतलब जो नॉर्मल जैकेट है उसके ऊपर हो जाएगा, तो दिक्कत तो वो भी नहीं आएगी। तो चलो, तो अभी हम हाई स्पीड के ऊपर ड्राइव कर रहे हैं इंजन। तो देखते हैं कि इंजन कैसा सपोर्ट कर दें। तो मैं तो आराम से जाने वाला हूँ। इसका 90 मतलब एक पूरा पेट्रोल का टंकी पी जाएगी, फिर भी इसको कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये सबसे बड़ी बाइक है, बड़ी बात है स्प्लेंडर के लिए। जो BS6 आती है उनको वो सबसे बड़ी एक ही दिक्कत होती है उनकी, कि उनको फ्यूल का कुछ लेना देना नहीं है। तुम भगाओ हम पिएंगे, ऐसा कुछ सीन होता है उनका। तो इसलिए इसको आराम से चलाएंगे। हमारे एक्सपल्स वैसे नहीं, उसको कितना भी भगाओ कैसे भी चलाओ वो 40 का देगी ही देगी। उसका वो मैंडेटरी है, 40 का देगी वो एवरेज। तो उसका कुछ सीन नहीं होता। जब तक वो हमको नहीं मिलती तब तक हमको इसको धीरे ही चलाना पड़ेगा। तो आप बने रहिए ब्लॉग के साथ, आप एंजॉय कीजिए ब्लॉग को। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और आप इस चैनल को सपोर्ट ज़रूर से ज़रूर कीजिए, क्योंकि हर सैटरडे संडे ब्लॉग आने वाले हैं। आज का भी ब्लॉग बड़ा होने वाला है। हम आज
बहुत अच्छे अच्छे लोगों से मिलने वाले हैं और इंजॉयमेंट तो बहुत होने वाला है। तो आप इस ब्लॉग के साथ बने रहिए एंड तक। और एक सिटी में हम अब एंटर हो चुके हैं। अभी ऑलमोस्ट हमने 12 से 15 किलोमीटर अंतर कवर कर लिया है। तो अभी इधर सिग्नल लगेगा पर हम जाएंगे एक शॉर्टकट से, क्योंकि सिग्नल पर रुके और हमारे इधर का सबसे भयंकर सिग्नल यही होता है कि इसको कोई जल्दी क्रॉस कर ही नहीं सकता, बहुत बड़ा सिग्नल होता है। तो इधर हम एक शॉर्टकट मारेंगे और फिर निकल जाएंगे। और वैसे भी ये इंडिया का सबसे बड़ा एक MIDC, मतलब आपको पता होगा सबसे बड़ा एक MIDC है। तो ट्रैफिक भर भर के रहते हैं। और ऐसे भी आज तो सैटरडे, तो जो सैटरडे संडे नॉट वर्किंग वाले होते हैं उनको छुट्टी होती है, इसकी वजह से आज ट्रैफिक भी बहुत होगा। इधर से ही दिख रहा है कि ट्रैफिक कितना है। तो हम तो सब ट्रैफिक अवॉइड ही करेंगे, क्योंकि ट्रैफिक में जाके हमारा टाइम वेस्ट करने का कुछ मतलब नहीं बनता। वैसे भी प्रमोद को कॉल आ गया था कि कब निकल रहे हो, तो बोला मैं 1-1.5 घंटे में पहुंच जाऊंगा। तो मुझको तो लगता नहीं 1.5 घंटे लगेंगे, क्योंकि अगर बारिश हुई तो हमको रुकना पड़ेगा, क्योंकि हमने कैरी किया नहीं है रेनकोट। तो ये देखो, जैसे बोला ट्रैफिक का नाम लिया भाई, ट्रैफिक हाजिर में ले लिया। तो दिन अच्छा नहीं हुआ, सुबह से दिन तो अच्छा था मेरा, अभी ख़राब होने वाला है। फिर पता ही नहीं चल रहा कि बोलूँ क्या और करूँ क्या। बोल के दिन ख़राब हुआ है क्या। स्प्लेंडर होने का एक सबसे बड़ा एडवांटेज, इसको कोई रोक नहीं सकता भाई। इट इज़ बेस्ट बाइक। तो रुकते हैं सिग्नल के ऊपर और फिर निकलते हैं वेट बुम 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 बुम। ये पागल इंसान, इनके ऊपर तो फाइन होना चाहिए यार। हमारे वीडियो से पुलिस लोगों को बोलना चाहिए हमारे वीडियो में से ले लो, आपको फाइन के लिए बहुत सारे मिल जाएंगे। फिर हम तो रोज ही रिकॉर्ड करते हैं ऐसे गधे इंसान जो रॉन्ग साइड से बाइक चलाते हैं या कुछ करते हैं। ये सिर्फ खुद के लिए खतरा नहीं है, दूसरों के लिए इसी सबसे बड़ा खतरा हो गए होते हैं। तो अभी हमको इधर से बाहर निकलना है। कोई तो बहुत स्पीड से गया। अभी देखो सामने वाला सिग्नल बंद है, इसकी वजह से हम निकल सकते हैं। पीछे वाले को हाथ दे देना, नहीं तो आएगा मेरे ऊपर घुसेगा ये। इसे उसको हाथ दे के हम ये सबसे बड़ा डिसएडवांटेज, ये सीधा न्यूट्रल हो जाती है मेरे से। एक्सप्रेस में 5 स्पीड गियर बॉक्स है, इसमें 4 स्पीड गियर बॉक्स है, तो पता चलता ही नहीं कि न्यूट्रल हो रही है कि गियर डल रहे हैं। सबसे बड़ी दिक्कत नहीं। और वैसे भी तो प्राइस में तो ठीक ही है, एक एक्सप्रेस में 2 स्प्लेंडर तो आती है तो उसकी शिकायत नहीं है, पर इसको भी अभी देना चाहिए। 1 डाउन और 3 ऊपर। 3 ऊपर अच्छा नहीं लगेगा, पर ठीक है, कुछ तो यूनिक करेंगे स्प्लेंडर में। अभी तो एक स्टैक वाला मॉडल निकाला है उन्होंने। तो ये हमारा शॉर्टकट है। जो भी मेरे भाई जो आते हैं पुणे से और मतलब आते इधर मंचर, नारायणगांव, नासिक से, अगर उनको ये वाला ट्रैफिक अवॉइड करना है तो आप ये वाला शॉर्टकट ले सकते हैं। जिनको बॉम्बे जाना है, स्पेशली बॉम्बे या बॉम्बे वाले साइड पे, वही ले सकते हैं। जिनको पूना या फिर इधर शिरूर नगर इधर जाना है, इनके लिए ये शॉर्टकट नहीं बना। ये सिर्फ बॉम्बे वालों के लिए बना है शॉर्टकट, क्योंकि आपको सीधा आगे जाके कनेक्ट करता है। जो आपका ट्रैफिक का टाइम रहता है ना, वो सब कुछ बच जाता है। और चाकन का सिग्नल ऐसा नहीं है कि आपको एक सिग्नल में छोड़ देगा, वो सिग्नल ऐसा नहीं करता। उसको 2 सिग्नल तो मिनिमम होते ही है, उसके 2 सिग्नल चाहिए। और इधर 4 व्हीलर से भी आ सकते हैं, इतना कोई दिक्कत नहीं, पर आप मतलब चेंज नहीं कर सकते उधर से। वो छोटी जगह है 2 व्हीलर के लिए, चेंज नहीं कर सकते। एक तो आपको पहले से रॉन्ग साइड आना पड़ेगा, इतना आने से अच्छा तो आप उधर से। ये देखो सामने क्या बना हुआ है भाई साहब, इलॉन मस्क का ट्रक इधर क्या कर रहा है ये देखो इलॉन मस्क का ट्रक है, साइबर ट्रक इधर है, आपको दिख रहा होगा शायद। ये देखो साइबर ट्रक,
चलो अब हमको लेन चेंज करनी, हमने इंडिकेटर तो दे दिया था, हमने बंद ही नहीं किया इंडिकेटर। चलो अभी आ गए मेन हाईवे के ऊपर। ये पुणे, वो क्या है यहाँ, शिरूर मुंबई एक्सप्रेस हाईवे। ये जो तलेगांव से बहुत गंदी वाले ट्रैफिक में फंसे अभी हम। इतना दिमाग ख़राब हुआ है। एक तो उनके बार बार फ़ोन आ रहे हैं, फ़ोन के ऊपर फ़ोन कर रहे हैं, फ़ोन के ऊपर फ़ोन कर रहे हैं, और हम फंसे ट्रैफिक में। फिर कितनी देर ये ट्रैफिक चलेगा पता नहीं है। हम तो पूरा कोशिश कर रहे हैं निकलने की। हाँ चलो स्टूल ने थोड़ी सी साइड दी है तो हम पैर गंदे होने ही थे और हो ही गए। तो ये हेलमेट अभी यूज़ टू नहीं है, तो इतना ज़्यादा कॉम्पैक्ट है ना ये हेलमेट, बहुत ख़तरनाक कॉम्पैक्ट है। एक तो फिर तो इसका जो साइज़ है वो मुझको चेंज करवा के लेना पड़ेगा, क्योंकि है इसको रिटर्न रिप्लेसमेंट की चलता है इसमें। तो देखना पड़ेगा पहले तो इसका साइज़ का सीन है, और ट्रैफिक उसमें इतना गंदा ट्रैफिक है। चलो क्लियर हो गए। अभी हम हमारे जब हमारे इधर मम्मी काम करते हैं उनके फैक्ट्री के इधर पहुँचे हैं शायद। हाँ यही ये जो कंपनी है इसमें मेरी मम्मी काम करते हैं, लॉरियल इंडियन, जो गार्नियर के प्रोडक्ट मतलब कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बनाती है, ये वाली कंपनी है लॉरियल। तो चलो अभी हाई स्पीड पे हायाबुसा लेके निकल देंगे हम। बुलेट वाला आ गया और मुझको पीछे से आवाज आ रही है बुलेट की। चलो अभी वेदर तो बहुत अच्छा है, अभी भी खराब दिख नहीं रहा। तो गाइस फाइनली हम पुणे मुंबई एक्सप्रेस हाईवे के ऊपर पहुंचने वाले हैं। तो ऑलमोस्ट थोड़ा ही रह चुका है, तो हमने अभी तक 40-45 किलोमीटर कंप्लीट किए हैं, और अभी भी हमको 120 किलोमीटर जाना है और भी। तो ये तो रहा ट्रैफिक से, मतलब जो रास्ते पे ज़्यादा ट्रैफिक होती है, फिर सिंगल लेन रोड होते हैं जो सामने से कोई भी आ सकता है। ऐसे रोड पे हमने अपना जो पूरा डिस्टेंस है वो कंप्लीट कर दिया। अभी जब हम निकले, मतलब अभी जिस रोड पे हम जाएंगे तो वो तो पूरा एक्सप्रेस हाईवे, तो दिक्कत उधर तो बिल्कुल नहीं आएगी और आनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि एक्सप्रेस हाईवे बोलते किसी, और बड़ा है 2 लेन, मतलब ऐसे 4 लेन रोड है। दिक्कत उधर ज़्यादा सिर्फ स्पीड की आती है कि बाइक भागती नहीं है, इसलिए स्पीड की दिक्कत आ सकती है। और हल्की बारिश तो शुरू हो गई है। दिक्कत सिर्फ ज़्यादा अगर बारिश आई तो रुकना पड़ेगा, क्योंकि वो लोग भी मुंबई से निकल चुके हैं, वो हमको मिलने वाले पनवेल में, क्योंकि वो 3 हैं और बाइक एक ही उनके साथ 2 लड़के पनवेल तक ट्रेन से आने वाले हैं, और प्रमोद मेरी बाइक लेके आ रहा है और मैं उसकी बाइक लेके जा रहा हूँ। तो ये 2 ही बाइक, हम 4 ही लोग घूमने जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या कैसे होता क्या। एकदम सिंपल, एक मेरे ऊपर बैठेगा, वो एक उसके मतलब एक उसके बाइक के ऊपर बैठेगा, एक मेरे बाइक के ऊपर बैठेगा, और उधर से हम निकलेंगे सीधा श्रीवर्धन नॉन स्टॉप। ट्रेन में थोड़ा काम है, अगर वो हो गया तो ठीक, नहीं हुआ तो हम सीधा श्रीवर्धन निकल जाएंगे। तो देखते हैं कि अभी भी
हाँ ये देखो, ये सामने जो रास्ता है वो मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे है, और जो उससे आगे जो रोड जा रहा है सीधा, वो जो फ्रीवे मतलब जिधर सिर्फ बाइक अलाउड नहीं है, उधर सिर्फ मतलब कार या ट्रक्स अलाउड है, वो रोड उधर जाता है। और एक आ चुके हैं हम मेन हाईवे के ऊपर। मैं बार बार लेंस साफ कर रहा हूँ क्योंकि नॉर्मल बारिश गिर रही है लेंस के ऊपर, और वो ब्लर हो रहा है, वीडियो ब्लर हो रहा है। और मतलब मेरे वीडियो आपके तक पहुँचने तक मैंने 2 साल इंतज़ार किया इस चीज़ का, कि अगर मेरे पास परफेक्ट कुछ नहीं होता तब तक मैं कुछ करूँगा ही नहीं। इसलिए मैं सिर्फ शॉर्ट्स डाल रहा हूँ कि कुछ और डाल रहा हूँ। अभी मेरे पास टोटल सेटअप है, तो आपको एकदम क्लियर वॉइस वीडियो एकदम क्लियर आना चाहिए, इसकी वजह से मैं वो डाल रहा हूँ। चलो ट्रैफिक है, पुलिस वाले चेक कर रहे हैं। भाई मुझको लगता है डाल देनी चाहिए बैग, इनका हमेशा का ही ऐसा ही है, इधर फंसते ही है हर बार। चलो अभी तो निकल चुके हाईवे के ऊपर। अभी इधर से ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, क्योंकि पूरा रास्ता पता है और पूरा एक्सप्रेस हाईवे, दिक्कत नहीं होनी चाहिए, नहीं होगी। वो होनी चाहिए बोलता हूँ मैं हर बार, मतलब वो आप थोड़ा समझ लिए, होगी, दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि ट्रैफिक भी नहीं लगता ऑलमोस्ट इस रोड के ऊपर। हाँ होगा तो थोड़ा लोनावाला में रहेगा, क्योंकि आज सैटरडे इसकी वजह से। तो देखते हैं उधर जाके क्या सीन होता है। अभी के लिए तो सिर्फ रास्ता कवर करना है हमको, अंतर कवर करना है, सिर्फ डिस्टेंस कंप्लीट करना है आज का। तो चलो आप वीडियो के साथ बने रहिए। आई होप सो आपको वीडियो अभी भी पसंद आ रहा है। तो एक्सपल्स होती है तो इसका मज़ा दुगना आता है, क्योंकि इसका टॉप स्पीड 90 और 124 जाते हैं, और वो ऐसी अकेली बाइक है कि वो कंटिन्यूस भी आप 120 भगाएंगे ना, तो भाई आपको कभी भी नहीं लगेगा कि आप मतलब थोड़ा भी कॉन्फिडेंस लूज़ नहीं करती भागते समय बाइक। मुझको इस पर थोड़ा डर लगता है कभी कभी कि मतलब ब्रेकिंग के वजह से इशू से, मतलब इसका इतना हार्श ब्रेकिंग नहीं है। आगे वाला सिंगल चैनल ABS आता है एक्सपल्स में, तो दिक्कत उसमें नहीं आती। पीछे वाले में नॉन ABS है, और वो एक तो डिस्क वो घिसता है, पर अच्छा खासा ब्रेकिंग रिस्पॉन्स है एक्सपल्स में। वैसे स्प्लेंडर में होता नहीं है, इसलिए थोड़ा डर लगता है। थोड़ी देर के बाद वो भी हम चलाएंगे, तो सिर्फ आप वीडियो को एंजॉय कीजिए सिर्फ। तो गाइस अभी आपने मतलब मैंने कैमरा स्विच किया था सिनेमैटिक के लिए, अभी भी फिर से जो पुराना वाला मोड है उस पर डाल दिया है। तो भाई बारिश का तो मौसम बहुत ही ख़तरनाक हो रहा है, और हमने रेनकोट लिया नहीं है, और उसमें बाइक भगा रहे हम पर डिस्टेंस कम ही नहीं हो रहा। पागल इंसान। हाँ तो हम किधर थे, हाँ डिस्टेंस ही कम नहीं हो रहा, तो हमने अभी तक ऑलमोस्ट 60-70 किलोमीटर का कंप्लीट किया है सिर्फ, उससे ज़्यादा नहीं किया। मुझको ऐसा कम्प्लीटली लगता है, क्योंकि डिस्टेंस के लिए मैंने लगाया नहीं। एक तो स्पीडोमीटर बंद है मेरा, वैसे नहीं लगाया, पर पता है कि कब कौन सा गांव आता है और कब कितना किलोमीटर हो जाता है वो पता है। अभी इधर से मतलब अभी तक दिक्कत नहीं आई ट्रैफिक की मुझको, पर पता नहीं क्या होगा, कैसे होगा। 390 या 250 गई अभी केरला की। भाई पिछली बार ऐसे एक ने ठोका था तो मुंबई जाना बंद कर दिया था। इस बार नो रिस्क ब्रो, आराम से जाएंगे, टेक इट इजी।
केरल कौन सा है नंबर के ए 51HT 0310। वो प्रॉब्लम यही हो रही है अभी कि ये बाइक है MH15 मतलब MH50 और हमारे इधर चलता है MH40 मतलब MH14, तो लोग दिक्कत करते हैं रोज रोड पे। तो अभी तक कोई ऐसा मिला तो नहीं जो झगड़ा करे मेरे साथ बाइक को लेके। तो ये जैसे ये गांव मेरे बुआ का गांव है, अभी जा नहीं रहे हम उनके घर क्योंकि हमको अब पहले ही लेट हो चुका है बहुत, तो हम नहीं जा रहे। पर ये मेरे बुआ का गांव है कामशेत। अभी हमको रुकना था लोनावला पर वो प्लान कैंसिल, लोनावला नहीं रुक रहे हम, सीधा जाएंगे बॉम्बे। दैट सिटी, इट्स अ सिटी। कॉर्नरिंग चल रहा है हमारे वो स्प्लेंडर के ऊपर, कॉर्नरिंग चल रही है। हम लीन कर रहे हैं बाइक, अगर बारिश में फिसली ना तो लीन निकल जाएगा सीधा सीधा हमारे। ध्यान से चलाएंगे। ये देखो ये वेदर ही देखो भाई साहब, अगर बारिश गिरी ना तो इतना ज़्यादा गीला होने वाला हो ना मैं, आप सोच भी नहीं सकते। ये देखो क्या हार्श वेदर हो रहा है। इस साइड धूप निकले, इस साइड खत्म है पूरा। चलो जाने दो, आपको तो मज़ा आने वाला है किसी भी हालत में, तो आप तो एंजॉय कीजिए सिर्फ इस वीडियो को, लाइक सब्सक्राइब और एंजॉय दिस वीडियो को। जैसे कि आशा कर रहे थे हम कि आज वेदर ख़राब होगा और वो फाइनली वो टाइम आ चुका है जिधर वेदर पूरा ख़राब हो चुका है और बारिश भी गिर रही है। ये पागल इंसान। तो बारिश शुरू हो गई है, हमने रेन कोट डाला नहीं है इसलिए हम भीगने वाले हैं। और दूसरी बात कि अभी घाट सेक्शन चालू हो गया है क्योंकि हम अभी लोनावला पहुंच चुके हैं। तो इधर से अप्रॉक्स 50 किलोमीटर भी बचा है डिस्टेंस। हमने 100 किलोमीटर प्लस कवर भी कर लिया है इस बाइक के ऊपर और हमको 1.5 घंटा लगा है इसको ही कवर करने के लिए। तो टाइम ब्रीज हो गया, बीच में बहुत टाइम निकल गया है। तो अभी हमको डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा और मुझको लगता है एक वाइज़र बंद करना पड़ेगा क्योंकि दिखेगा ही नहीं अब कुछ। हाँ राइट, अभी दिख रहा है। तो जो मेरा दूसरा वाला वाइज़र होता है अंदर गॉगल्स ग्लास का ब्लैक वाला, उसको बंद कर दिया है। और शायद मेरा हेलमेट लॉक का वो गिर गया है यार। दिक्कत ही दिक्कत है यार, उसमें दिक्कत ही दिक्कत आ रही है अब। मौसम था सुहाना बड़ा, मौसम पूरा खराब हो चुका है मौसम। अब अरे अब लेंस बार बार साफ करनी पड़ेगी। ये देखो भाई साहब खतरनाक बारिश आ चुकी है यहाँ पे, आपको दर्शन मिल चुके हैं बारिश के और मेरा कैमरा भीगा। तो IP67 की रेटिंग है। अभी GoPro का वाटर टेस्ट भी हो जाएगा इस पे। जो लेते हैं ना GoPro वो ऑलमोस्ट मोटो ब्लॉगिंग के लिए ही लेते हैं। अभी उसका टेस्ट भी हो जाएगा कि भाई सच में ये मोटो ब्लॉगिंग के लिए बना है कि नहीं। अभी दिख तो नहीं रहा, ज़्यादा बारिश नहीं दिख रही, आगे तो है थोड़ी फार। ये देखो ई कॉमर्स भाई, कुछ भी बोलो पर सब अपने काम से छुट्टी ले सकते हैं किसी भी कारण की वजह से। पर एक अकेला डिलीवरी बॉय ही रहता है कि भाई उसके लिए सब दिन एक जैसे होते हैं, ना छुट्टी ना कुछ, सब दिन एक जैसे। भाई सैल्यूट करना चाहिए उन लोगों को। ये देखो बारिश हो या कोई भी मौसम हो, अपना कुरियर लेंगे आप तक पहुंचाएंगे। तो भाई आपसे भी एक रिक्वेस्ट होती है कि उनको ज़्यादा प्रॉब्लम मत करना कि वो बुलाए नीचे आओ पार्सल लेने के लिए, तो आ जाना, क्योंकि भाई दिक्कत हर किसी को होती है। हम अगर बारिश से भीग जाए ना तो हमारे से सीधा एक ग्लास नहीं मतलब उठाया जाता हम, और वो बंदे मतलब इतना सब कुछ होते हुए भी वो आपके बिल्डिंग में 4-4 मंजिल चढ़ के आते ऊपर। तो उनका बड़ा दिल है कि डोर स्टेप करते हैं, तो इसलिए वो लेके आते हैं। इसलिए जितना हो सके आप उनकी मदद कीजिए, क्योंकि अगर उनकी आप मदद करेंगे ना तो भाई वो इंसान दिल खुल के सब कुछ
ये करता है, इसलिए वो भी आपकी ज़रूर से ज़रूर मदद करेगा। तो रिक्वेस्ट नहीं, एक मतलब एक क्या बोलते, एक सजेशन भी कह सकते हैं इसको आप सजेशन भी कह सकते हैं इसको आपकी। चलो बारिश को तो ख़त्म हो गई अब बारिश ख़त्म हो गई अब, लेन से एक बार फिर से क्लीन करता हूँ। सब हो गया और अब ट्रैफिक लग गया। क्या फूटी किस्मत लेके निकले पता नहीं यार। आज एक तो बारिश आ रही है, उसमें ट्रैफिक है, मतलब रेनकोट भी नहीं है उसमें। उसमें ट्रैफिक अगर ज़्यादा देर तक हुई ना तो भाई ख़त्म। आगे एक्सपल्स है, नहीं एक्सट्रीम है शायद, उसका साइलेंसर एक्सट्रीम है। एक्सट्रीम भाई मुझको कुछ बाइक के सिर्फ साइलेंसर भी या फिर आवाज़ भी आ गई ना तो भी पता चलता है कौन सी बाइक है। देखो उस साइड से सब निकल रहे हैं और हम इधर फंस चुके हैं, इधर से भी निकल रहे हैं। कब पहुँचेंगे? खाना भी खाया नहीं हमने, भूख भी लगी। अरे यार ये दोनों क्या पागल है क्या, अंदर से निकल जाते अब तक तो। बाइक वालों के भरोसे बैठे, वो कब निकलेंगे। हम सिर्फ पुलिस की गाड़ी के साथ ही खड़े हैं। हमारा टैग है डीसी बाइकर्स, अभी देखा होगा आपने, डीसी बाइकर्स। दिस इज द जस्ट ग्रुप नेम, पर ये आइडेंटिटी होती है हमारी। तो ये देखो ये ख़त्म हो गया अभी इधर से, इसको देखो गजब इंसान है यार। सर फटी पड़ी है, वो पेट से बाहर निकल, हमारे पेट में ही कुछ नहीं इसलिए बाहर ही नहीं निकल रहा हमारे पेट से। ओ भाई साहब, दिस सिनेरियो इज योर्स, ओनली योर्स ब्रो। आप व्यूअर्स, आज का ब्लॉग आपके लिए बहुत अच्छा, मतलब बहुत से भी बहुत अच्छा मिल रहा है, दिख रहा है आपको। अब आगे का सिनेरियो आप अनएक्सप्लेनेबल है, अनएक्सप्लेनेबल। मैं एक्सप्लेन भी नहीं कर सकता और आप वो सोच भी नहीं सकते, इतना खतरनाक हो रहा है और फिर भी हम चल रहे हैं आपके खातिर। तो आपसे सिर्फ यही रिक्वेस्ट रहेगी कि सिर्फ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए।